दोस्तों ये गाड़ी रेंज रोवर इवोक, इसमें बिल्कुल छोटी सी आवाज़ थी सस्पेंशन में। तो आवाज़ थी जैसे टिक टिक की आवाज़ थी, बिल्कुल ही छोटे से खड्डे में आ जाती थी। तो उसके लिए हमने सब कुछ चेक किया लेकिन कहीं कुछ नहीं मिला। और लास्ट में हमने आर्म को खोला और देखा, यहाँ पर एक अब आवाज़ महसूस करोगे, बिल्कुल टिक टिक की आवाज़ आती है। इसको ट्विस्ट करोगे तो आपको पता चल जाएगा क्या आवाज़ थी। तो फिलहाल हम डायग्नोस कर लिया, इस बुश में आवाज़ थी, तो हमने आर्म रिप्लेस कर दी और आवाज़ चली गई। थैंक यू।